वायरलेस ईयरफोन्स और हेडफोन्स यूज करना इतना कन्वीनियंट है तो भी ऑडियोफाइल आज भी वायर्ड कनेक्शन क्यों प्रेफर करते हैं? सबसे बड़ा रीजन है ब्लूटूथ कॉम्प्रेशन नहीं होता और वायर्ड सिग्नल में डायरेक्ट सिग्नल भेजा जाता है। इसीलिए वायर्ड कनेक्शन में ज्यादा डिटेल, नेचुरल साउंड और क्लैरिटी मिलती है। वायर्ड कनेक्शन में आप डैक और एम्पलीफायर को यूज करके साउंड को और बेटर बना सकते हो, लेकिन वायरलेस का कन्वीनियंस अनबीटेबल है। ये डेली यूज और ट्रैवल के लिए परफेक्ट है। इसलिए ऑडियोफाइल्स क्रिटिकल लिसनिंग के लिए वायर्ड कनेक्शन यूज करते हैं और कैजुअल लिसनिंग के लिए वायरलेस कनेक्शन यूज करते हैं। अगर आप भी एक क्रिटिकल लिसनर हो और आपका साउंड एक्सपीरियंस अपग्रेड करना चाहते हो तो द ऑडियो स्टोर की वेबसाइट क्यूरेटेड ऑप्शन मिल जाएंगे। लिंक बायो में है, जरूर चेक कर लेना।